ખાડીમાં ચક્રવાત મોનથા તીવ્ર બન્યું છે આજે આંધ્રપ્રદેશના દરિયાકાંઠે ટકરાશે ચક્રવાત મો આંધ્રપ્રદેશ બંગાળ અને તમિલનાડુમાં રેડ એલર્ટ આપવામાં આવ્યું છે પાસઠ ટ્રેન અને ફ્લાઇટ્સ રદ કરવામાં આવી છે શાળાઓ બંધ રાખવામાં આવી છે આંધ્રપ્રદેશમાં લોકોને સુરક્ષિત સ્થળોએ ખસેડવામાં આવ્યા છે પાસઠ જેટલી ટ્રેનો અને ફ્લાઇટ્સ રદ શાળાઓ પણ બંધ ઓડિશામાં પણ આ સ્થિતિ લોકોને સુરક્ષિત જગ્યાએ ખસેડવામાં આવ્યા છે ગુજરાતમાં કડાકા ભડાકા સાથે भारी बरसात ने आगाही करवामा अभी है जिला प्रशासन जितना मतलब स्ट्रिक्टली मना किया है समुद्र के अंदर जाने के लिए तो उसके वजह से अभी जो जितना भी लॉस हो रहा है मछुआरे टोटली अंदर जा नहीं पा रहे हैं और जितने भी अंदर थे तो टोटली बाहर निकलने के लिए आदेश दे रहे हैं तो अभी टोटली मछुआरे इधर ही सब काम निपटा रहे हैं और मछली मारने के लिए नहीं जा पा रहे तो बारिश भी कल से लगातार हो रहा है सर तो उसके वजह से अभी तो टोटली तो अंदर कोई भी नहीं है आप तो देख सकते हैं अपना तो टोटली समुद्र में ज्यादा बड़े बड़े लहर आ रहे हैं तो उसके वजह से और मछुआरे सब सबके सब, सब बाहर ही हैं कोई अंदर नहीं जा पा रहे हैं और उसके वजह से सब लॉस में ही डूबे हुए हैं बस दिक्कत है लेकिन वो लोग का जो डिंगी बिंगी जो है ना मच्छी मारने के लिए जो डिंगी लेके जाते हैं वो थोड़ा सुरक्षित जगह में रखा है और जो गवर्नमेंट फिर तो अंदर जाने के लिए मना किया है बर्तन जो वेदर देखो कैसे तो समुद्र का लहर कैसे आता है कितने तो कितना बड़ा बड़ा होता है वो साइक्लोन का माफी होता है ना तो जाते नहीं आदमी लोग कोई साइक्लोन प्रॉब्लम ज़्यादा हो गया है ना आपको भी डिगे भी नहीं जा रहा आपको भी मछली मरने के लिए आदमी को सबका भी गवर्नमेंट का जिला प्रशासन का मैं हमको भी मना कर रहा अभी जाने के बाद अभी दो दिन का तीन दिन के बाद अभी मना कर रहा हूँ दो दिन का तीन दिन के बाद हो गया तो हमको भी प्रॉब्लम हो गया हमको भी खाना को भी नहीं मिला दो तीन दिन का भी और गवर्नमेंट का भी कोई हेल्प भी नहीं चला